हम अभी ठीक उसी जगह पर हैं जहाँ पर पत्थर का साम्राज्य, पानी का साम्राज्य और आग का साम्राज्य आपस में मिलते हैं। लेकिन ओल्ड सेज सच में पागल है। ये तो कितना खूबसूरत नजारा है। अगर तुम्हें लगता है कि एक कचरा खूबसूरत है तो तुम पागल हो। ऐसा है क्या? इतिहास गवाह है कि ये वही जगह है जहाँ महान दीवारों से पहले पत्थरों को रखा गया था। इन दीवारों का कोई मुकाबला नहीं। ये गंदी, धूलदार और एकदम भूलने लायक हैं। दोस्तों, मुझे ऐसे बाहर खुले में रहना पसंद नहीं है। चिंता मत करो, ओल्ड सेज गलत था। यहाँ कोई खतरा नहीं है। ओल्ड सेज ने खतरनाक शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, उसने इस्तेमाल किया था अजीब। यहाँ कुछ भी अजीब नहीं है। हम अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं। कुछ अजीब नहीं है। पत्थरों के इलाके में पानी अजीब नहीं। ये कैसे मुमकिन है? यहाँ से कोई रास्ता होगा जो पानी के इलाके से मिलता होगा। ये शायद मुसीबत के लिए क्लू होगा। हमें यहाँ किसी कारण से तो भेजा गया था। तो चलो पता लगाते हैं। तुम मेरे साथ हो? जल की शक्ति उजागर हो। अद्भुत शक्ति। ये लाजवाब है और साथ ही साथ अब ये अजीब है। शायद ओल्ड सेज ने हमें उन्हें ढूंढने के लिए भेजा। अब ये क्या था? वो देखो, पानी गर्म हो रहा है। वो मुसीबत में है, हमें उन्हें बचाना चाहिए। जल्दी, वरना वो जिंदा उबल जाएंगे। वहाँ बस खड़े मत रहो, कुछ करो। रुको, वो पानी बहुत गर्म है। सिर्फ देखने में ही आसान लग रहा है। हमें उसकी मदद करनी होगी। शक्तियां उजागर हो। जंगल की शक्ति उजागर हो। बहुत ही भयानक। हवा की शक्ति उजागर हो। अजीब बात है, वो हमसे डर रहे हैं। देखो, अगर तुम उड़कर नीचे जा सकते हो तो उनको वहां से निकाल लो। पानी सच में बहुत गर्म है। हटो एक तरफ, इससे तो मैं देखता हूँ। बहुत गर्म है, बहुत गर्म है। वैसे तो पत्थर पानी में डूब जाते हैं, पर मैं इनसे निपट लूंगा। पत्थर का यान। पकड़े रहो पायरोन। तुम्हारे पीछे हूँ। ओ? शायद हम इससे निपट सकते हैं। जल की शक्ति। शुक्रिया पायरोन, तुमने मुझे जलने से बचा लिया।
क्या पिरोन ठीक है? हाँ वो ठीक है, पर हम एक्वालॉक्स को नहीं बचा पाए। माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है। वो सुरक्षित हैं, पर ये नदी हमेशा ऐसी नहीं रहेगी। यहाँ क्या चल रहा है? प्रकृति का संतुलन बिगड़ गया है। ओल्ड सेज, और तुम कहाँ से आए थे? तुम बार बार एक ही चीज क्यों पूछते हो? ये तो मैगर है ना? इसके पहले तुम लोगों ने जो कुछ भी देखा वो सिर्फ एक तैयारी थी। अब उसके पास 5वां गोम पत्थर भी है। वो शुरुआत करेगा। शुरू कर सकता है मतलब गोम्स पर हमला। यहाँ हो क्या रहा है? नहीं, हमें उनकी मदद करनी होगी अभी। सारो, मेरे पास एक तरकीब है। शायद हमें अब अपनी शक्ति को इस्तेमाल करना चाहिए। मैं भी यही सोच रहा था। क्या तुम इसके लिए तैयार हो? हाँ, मैं इसके लिए तैयार हूँ। मैं अभी इससे निपटता हूँ। हम आ रहे हैं। धरती के देवता, ये गप्पे लड़ाने का बिल्कुल भी सही समय नहीं है। चिंता मत करो, तुम सुरक्षित रहोगे। मुझे यकीन नहीं हो रहा कि धरती के देवता ने मेरी जान बचाई। आपका नाम क्या है? खैर, सब मुझे हाथकीप का एग्रोम बुलाते ये हैं। बात मैं अपने दोस्तों को बताता हूँ। तब तक आप रुको कि कैसे देवता एग्रोम ने मेरी जान बचाई, वो भी अकेले। ये पूरी टीम की मेहनत थी। बस हुआ, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। नॉक्टस, हाँ, मैं जा रहा हूँ। हमें से एक को पता लगाना होगा कि मैगर कर क्या रहा है। मतलब मैगोर वापस आ गया? आ तो गया है। आप उसे रोक लोगे? योजना तो वही है। पिरोन, मैं ठीक हूँ। वो लावा बस मुझे सुखा रहा है। क्या हम पर हमला होने वाला है? क्या आपको लगता है कि मैगोर को आप रोक पाएंगे? ये दीवार इतनी शक्तिशाली है कि प्रकृति भी इसके सामने टिक नहीं सकती। लेकिन मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया तरकीब है। मुझे विश्वास है कि हम लावा को रोक सकते हैं और एक ही साथ पायरोन को भी बचा सकते हैं। वाटर किंगडम दीवार के उस पार है। हम यहीं से शुरुआत करेंगे, बिल्कुल यहीं से। हम क्या शुरू कर रहे हैं? तब क्या होता है जब लावा ठंडा होता है? पाप मिलती है। हमें बस इतना करना है कि ये दीवार गिरानी है और वाटर किंगडम से पानी बहाना है। तुम्हें ये महान दीवार तोड़नी है जो यहाँ सदियों से खड़ी है। सुनो स्पैरो, मुझे दीवार गिराने में मदद करो। नहीं, नहीं कर सकते। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे राज्य की दीवार को नुकसान पहुंचाने की? पहले मुझसे मुकाबला करो। मैं गोम की दीवार का योद्धा हूँ। मैं इन ईंटों को अपनी जान देकर ही बचाऊंगा। हमला करो उन पर। रुको, तुम समझ नहीं रहे हो। ये हम सबसे बड़ा है। उसे अकेला छोड़ दो। वहीं रुक जाओ। पेड़ जैसी चीज पृथ्वी पौधों को जान देती है और हम उससे छीन लेते हैं। मुझे नहीं लगता कि तुम्हें एहसास है कि तुम किससे बात कर रहे हो, छोटे पत्थर आदमी। मैं तुम्हें चेतावनी देता हूँ, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। मैं तुम्हें चेतावनी देता हूँ, हम तुम्हारे टुकड़े कर देंगे, झाड़ी। ये क्या?
ठीक चाल चलो और मैं तुम्हें ये कैसा था बताओ? बहुत हुआ, अब बहुत हो चुका। ठीक है चलो आओ फिर। सब लोग शांत हो जाओ, हम यहाँ मदद करने आए हैं। हमारी दीवार तोड़ के इससे हमारी मदद कैसे होगी? किसके अधिकार पर? मेरे अधिकार पर। एक गोम पत्थर? तो तुम धरती के देवता हो, तुम हमारी दीवार क्यों तोड़ना चाहते हो? मुझे और मेरे दोस्त को गोम के टापू को बचाना है। तुम इस जंगली निवासी को दोस्त कैसे बुला सकते हो? ये किसी काम का नहीं है। वो दीवार है ग्रॉम, मैगर रुकेगा नहीं। मुझे माफ करिएगा मेरे प्रभु, पर इसका कोई मतलब नहीं है। हमारी परंपरा में ताकतवर होना ही पड़ता है, और वही ताकत हमारे राज्य को सुरक्षित रखती है। स्पैरो, ये शायद पहले काम किया होगा, पर अब वक्त बदल चुका है। मेरे देवता, अगर आप मेरे साथ इस पवित्र गुफा में आएंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि हमें इस दीवार की रक्षा क्यों करनी है। ठीक है। नहीं, ये झाड़ी नहीं, पृथ्वी की जनजाति के अलावा उस गुफा में और कोई नहीं जा सकता। मुझे जहाँ जाना है मैं जाऊंगा। देखो तसारू, तुम्हारा बाहर रुकना ही सही है। देखिए धरती के देवता, ये गुफा हजारों साल पुरानी है। वाह, मुझे तो पता भी नहीं था कि ये यहाँ थे। लड़के, इनमें कुछ बात तो जरूर है। देखिए, ये तस्वीर मैगोर की है। धरती के देवता ने मैगोर को हराया और उसे उसके ही ज्वालामुखी में कैद कर दिया। वाह! ये महान दीवार के निर्माण में पहला कदम था। ये सच में लाजवाब है। चलिए अगली तस्वीर देखते हैं। वो क्या कर रहा है? विजयी धरती के देवता दीवार को बनाने की शुरुआत करते हैं ताकि कोई और जनजाति पत्थरों के साम्राज्य को परेशान न कर सके। ये तो बहुत ही अद्भुत कला है स्पैरो, लेकिन मैंने अपनी यात्रा में ये सीखा है कि ऐसी महान चीजें सच नहीं हुआ करती। मुझे माफ करिए धरती के देवता, आपको धोखा हुआ है। ये कहानियाँ पत्थरों पर हमारे पूर्वजों से लिखवाई गई हैं, और पत्थरों पर लिखी कहानियाँ झूठी नहीं हैं, और इसीलिए इस दीवार को, जो कि हमारी रक्षा करती है, दुश्मनों से बचाने के लिए वचनबद्ध हैं। यही तो मुसीबत है। अकेले हम कमजोर हैं और साथ में हम बहुत। अग्रम, जल्दी आओ। वो फिर से गिर गया। पानी की कमी, सिर्फ पानी ही नहीं, वो मेरे अंदर सब कुछ सुखा दे रहा है। इस दीवार को अभी इसी वक्त तोड़ना होगा। एक कदम भी आगे बढ़ाने की हिम्मत मत करना तुम। रॉक किंगडम को बचाने का सिर्फ एक ही रास्ता है, हमें इस दीवार को गिराना ही होगा। अब हमारे रास्ते से हट जाओ। तो धरती के देवता, क्या आप अपने लोगों को ही धोखा देंगे? अर्थ गोमिटी इस दीवार के जैसी ही है, अटूट। स्पैरो, तुम्हें एहसास भी नहीं है कि तुम कर क्या रहे हो? ये झूठा देवता हमारी परंपरा को नष्ट करना चाहता है। हम इसे बर्बाद कर देंगे। शक्तिशाली रॉक बॉल! अटूट जंगली हथौड़ा। स्पैरो, सब लोग सुनो मेरी बात। मैं दूसरी धरती पर जा रहा हूँ। मैंने उन्हें देखा है। हम सबको मिलकर मैगर को रोकना है। नहीं, हम अलग ही रहेंगे। रुक जाओ, एक बड़ी मुसीबत आ पड़ी है। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? वहाँ देखो। सेवन यहाँ क्या कर रहा है? जाग जा लकड़ियों की दुकान, वो मैगर का बदला लेने के लिए हमारे पास लौट कर आया है। मुझे समझ नहीं आ रहा कुछ।
अगर हमने उसे नहीं रोका तो वो मैगर इस टापू को 2 हिस्सों में बांट देगा और फिर वो दूसरे साम्राज्यों पर हमला कर देंगे। हम कुछ नहीं कर पाएंगे। पायरन, क्या तुम में इतनी शक्ति बची है कि तुम उन्हें बर्फ की तरह जमा दो? हाँ, रुको। नहीं, भूल जाओ। पायरन इस बार हमारी मदद करने के लिए बहुत कमजोर है। हमें पायरन को इसकी मदद के बिना ही खत्म करना होगा। नॉक्टिस, मुझे सवारी दो। क्या बच्चों का खेल है ये? जंगल का देवता और हवा का देवता एक साथ काम कर रहे हैं। अगर रॉक किंगडम नष्ट हो गया तो बाकी सब भी हो जाएंगे। वो सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए लड़ते हैं। अगर हमने ये दीवार गिरा दी तो ये पानी हमें बचा सकता है। ये दीवार सदियों से खड़ी है, इसे नहीं गिरा सकते, किसी भी कीमत पर नहीं। ये तो बहुत सारे हैं। असली तमाशा तो अब शुरू होगा। मुझे लगता है हमें कुछ और करना चाहिए। अच्छा, तो ये भी बता दो क्या करना चाहिए। अद्भुत शक्ति उजागर हो। तुम्हें लगता है वो पत्थर मुझे रोक पाएंगे? चलो चलते हैं। खुशी से। तुम सिर्फ अपनी तबाही की तरफ बढ़ रहे हो। बेवकूफ, लावा मुझ पर कोई असर नहीं करता। अब रुकने का सवाल ही पैदा नहीं होता है ना नॉक्टिस? सही कहा ना मैंने? कभी कभी रुकने में ही समझदारी है ग्रॉम। बिना 7 के भी वो आ रहे हैं। अगर 7 उस गड्ढे से निकलकर उस जगह पर गया तो उसे अच्छे से बर्बाद कर देगा। पता नहीं बर्बाद का क्या मतलब है। लावा गवर्नमेंट को नहीं रोका तो वो आइलैंड को बर्बाद कर देंगे। पर हम उन दोनों को एक साथ नहीं रोक सकते। रुक जाओ, इससे आगे तुम नहीं जा सकते। गोर्म पर मुझसे ज्यादा ताकतवर कोई नहीं। नहीं, वो पवित्र गुफा नहीं। हाँ, कोई फायदा नहीं। नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते। मैं तुमसे भीख मांगता हूँ। रुक जाओ, रुक जाओ। मैं तुम्हें मिट्टी में मिला दूंगा, समझे छोटे योद्धा? ये मैंने किया। ये बात किसी को बताना मत। तुमने मुझे बचाया। एक पानी का गोमटी एक धरती के गोमटी को क्यों बचाएगा? हम सब गौरमिती हैं और हमें एक दूसरे की जरूरत है। साथियों, इस दीवार को तोड़ डालो। ये निराशाजनक है। अब दिखाता हूँ मैं अपना दम। इसका मतलब है ये मुझे ही नष्ट करना होगा। तुम कोशिश कर सकते हो पर खुद से नहीं।
मैंने कर दिखाया। मुझे पता है कि एक मुश्किल फैसला था, पर इसने रॉक किंगडम को बचाया स्पैरो। गॉम के देवता की बुद्धिमानी ने मुझे रास्ता दिखाया। शुक्रिया स्पैरो। पर मैं खुद को इतना होशियार नहीं मानता। मैं तुम्हारी बात नहीं कर रहा हूँ एग्रोम। उसके खतरनाक हमले से मुझे पानी के देवता ने बचाया। पानी के देवता पायरॉन अमर रहे, अमर रहे। बढ़िया। ऐसा लगता है तुमने और पायरॉन ने एक दूसरे की जान बचाई स्पैरो। हमने ये जंग तो जीत ली, पर रॉक किंगडम ने अपनी जमीन खो दी है। मैं अपना कर्तव्य पूरा नहीं कर पाया। अब तुम कहाँ जा रहे हो? तुम जितना सोचते हो तुमने उससे कुछ ज्यादा ही कर दिया। दोनों राज्य एक साथ आ गए हैं, उन दीवारों के बिना जो उन्हें अलग करती थी। ये तो वाकई में बहुत ही शानदार है। उससे बेहतर तुमने इतिहास बनाया।